गाइस वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। आज हमने ये यहाँ पर बहुत बड़े बड़े वो थे पेड़ तो उनको कटवा दिया और आप इनके लकड़ियाँ देख सकते हो कितनी छोटी छोटी हो गई। उत्पादन बढ़ाते हैं। और जो ये आप खाली खेत देख रहे हो इसके अंदर हम आज गेहूं बोएंगे तो अभी वो भी दिखाएंगे। तो लिटरली गाइस 3 घंटे वेट करने के बाद हमारा नंबर आ गया है। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बाय दोस्तों, हम भी बैठ गए ट्रैक्टर के अंदर।